जय हिंद दोस्तों, आज है इंडिया वेस्ट साउथ अफ्रीका सेकेंड T20 मैच। क्या आज का भी मैच बारिश की वजह से धुल जाएगा? लगता तो ऐसे ही, क्योंकि जो अगला मैच था एब्सोल्युटली बारिश की वजह से ही धुला था, जिससे फैंस के दिल में काफ़ी निराशा देखने को मिला। आपको क्या लगता है, अगर आज का मैच होगा तो कौन सा प्लेयर ज़्यादा रंग बनाएगा? क्या ऋतुराज गायकवाड़ ज़्यादा रंग बनाएंगे, या शुभमन गिल, या यशस्वी जायसवाल, या जो छक्के चौके मारता है रिंकू सिंह? तो दोस्तों वीडियो में कमेंट करके बताएं कि आज का मैच कितना रोमांचक होगा, मैच होगा या नहीं होगा। होगा तो कौन सा प्लेयर ज़्यादा रंग बनाएगा, कौन सा प्लेयर ज़्यादा विकेट लेगा। अगर आप भारतीय क्रिकेट टीम के फैन हैं, मेरी वीडियो भारतीय क्रिकेट के फैन तक पहुंचा दें और लाइक कर दें और शेयर जरूर करें।